स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? वेरी गुड। सो इस पूरे वीक में मैंने आप सबको बहुत ज़्यादा मिस किया। आई होप आपने भी मुझे मिस किया होगा और आप सबसे मिलकर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अब मुझे बताएं, ईद कैसी गुजरी? आवाज़ नहीं आ रही। वाओ, दैट्स गुड। हम सब की ईद बहुत ज़्यादा अच्छी गुजरी और अब हम अपने लेसन की तरफ चलते हैं। तो हमारा आज का सब्जेक्ट है, हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? हमारा आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश। ओके, हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? इंग्लिश। हमारा आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश और हमारा आज का लेटर है लेटर एल। ओके, लेटर एल। लास्ट टाइम हमने लेटर के सीखा था, ठीक है, और आज हम सीखेंगे लेटर L. Okay, letter L. Here big L, capital L, and here small l. Okay, capital L, small l, big L. Okay, big L, small l. Okay, letter L. Now trace it with your finger. अभी जैसे मैंने ट्रेस किया है वैसे ट्रेस करना है आपने। Trace it with your finger. Yes, yes, yes. Yes, very good. You are so wonderful. Letter L. Okay, and what's the sound of L? The sound of L is L. The sound of L is L. Okay, the sound of L is L. मेरे साथ बोलना है आपने। The sound of L is L. The sound of L is L. We repeat it at 5 times. Okay. The sound of L is L. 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 Very good. So letter L और letter L का sound है L. And what's this? ये क्या है? ये क्या है मुझे बताएं। आप सबको पता होगा। L line. L line. L line. Okay, L line. L line. L line. L line. Very good. Next हमारे पास क्या है? L leaf. L leaf. L leaf. L leaf. L leaf. Very good. और next हमारे पास क्या है? L lamp. L lamp. L lamp. L lamp. L lamp. L lamp. Very good. And L leg. L leg. L leg. हमारी टांग होती है ना लेग। L leg. L leg. Okay, L leg. So we revise. L line. L line. L line. Very good. And L leaf. L leaf. L leaf. L leaf. L leaf. And next L lamp. L lamp. L lamp. L lamp. And next L leg. L leg. L leg. Very good. So it's your turn और अब आपने मुझे बताना है, ठीक है? What's this? ये क्या है? ये क्या है? Very good. L. Okay. ये है L and here
big L, capital N. Here, small L. Okay, big L, capital L, small L. And the sound of L is? The sound of L is? Very good. The sound of L is L. Okay, the sound of L is L. The sound of L is L. And L, ये क्या है? L, L, leg. Very good. L, leg. L, leg. L, leg. L, leg. Very good. Next, ये भी आपने मुझे बताना है. ओके, ये क्या है? L, हमने पढ़ा है ना अभी. L, क्या है ये? L, line. L, line. L, line. L, line. Very good. और next, ये क्या है? L, ये क्या है? L, L, leave. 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 Very good. और the last one, ये क्या है? L, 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 lamp. L, lamp. L, lamp. Very good. आप सब बहुत अच्छे हैं. So हमारा आज का लेटर था L और हमने सारा लेटर याद कर लिया है. हमने अपना लेसन जो है वो रिवाइज भी कर लिया है, रिपीट भी कर लिया है. तो हमारी वीडियो ख़त्म हो गई है. हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है. ठीक है, आपने मास्क वेयर करना है, हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना है, अपनी मम्मा की बात माननी है, आपने सोशल डिस्टेंस रखना है सबसे. ठीक है, और आपने अपना लेसन जो है वो रिवाइज करते रहना है घर पर. ठीक है, आपने अच्छा पढ़ना है और खुश रहें, अच्छे रहें. ठीक है, सबसे प्यार करना है, सबकी बात माननी है, सबकी इज्जत करनी है. ठीक है, और हमारी वीडियो ख़त्म हो गई है. हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक के लिए बाय बाय. आपने अपना बहुत सारा ख्याल रखना है. अल्लाह हाफिज़. गॉड ब्लेस यू. स्टे सेफ, स्टे होम, स्टे ब्लेस्ड. बाय.